बेबी रोज मैं तुमको कुछ ना कुछ खिलाता हूँ, आज तो मुझको नारियल का अंदर वाला मलाई खिलाओ। अरे यार, हाँ चलो ठीक है। मैं अभी नारियल का अंदर वाला मलाई लेकर आती हूँ। जल्दी से ये नारियल तोड़ लेती हूँ। अब लेकर चलती हूँ दोस्तों, मैं इस नारियल को छीलकर इसमें का अंदर वाला मलाई निकालने जा रही हूँ। दोस्तों, मैं रोज़ कुछ ना कुछ बेबी से मंगाकर खाया करती, जैसे कभी कटहल का कोया, कभी नारियल। लेकिन आज बेबी ने ही मुझसे नारियल का अंदर वाला मलाई मंगा लिया। ये देखो दोस्तों, बातें करते करते नारियल का अंदर वाला मलाई भी निकल गया। ये लो बेबी, तुम्हारा नारियल का अंदर वाला मलाई। अरे वाह बेबी, ये कितना मलाईदार और स्वादिष्ट है। दोस्तों, तुमको भी मलाईदार नारियल खाना है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करो।